दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो में हम आपको होंडा सिटी 70 चाइना मोटरसाइकिल के तीसरे गियर के बारे में बताएंगे कि आपका मोटरसाइकिल का जो तीसरा गियर है उसमें गूंज क्यों होती है। क्या गूंज आने की सूरत में आपको फ़ौरन जो गरारियाँ तब्दील कर लेनी चाहिए या नहीं, कितनी देर तक वो चल सकती हैं, उनका कोई फ़ायदा या नुकसान, मुकम्मल डिटेल इस वीडियो में मुकम्मल तफसील के साथ आपको बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लिया करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले अब तक पहुँच सके। तो दोस्तों वीडियो की तरफ जाने से पहले एक चीज़ आपको बता दूं कि वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। और इसके अलावा आपको बता दूं कि व्हाट्सएप नंबर हमारा तकरीबन हर वीडियो के एंड पर मौजूद होता है। ठीक है, आप हमसे उस नंबर पर चैट कर सकते हैं, कुछ भी आपने पूछना हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पर दोस्तों मेरे पास ये दो तीसरे गियर की गरारियाँ मौजूद हैं। ठीक है, तो आपको मैं मुकम्मल तफसील के साथ बताऊंगा कि आपने किस सूरत में ये तब्दील करनी है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि ये जगह काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। ठीक है, इसके यहाँ पर किंगरे जो हैं ये काफ़ी ज़्यादा जो है डैमेज हो चुके हैं, जिसकी वजह से ये गरारी आवाज़ करती है। आवाज़ ऐसी आती है, ऐसे लगता है कि जैसे जो कोई बड़ा मज़दा हो तो इस तरह के यानी कि उसकी आवाज़ आती है, इस तरह की गूंज होती है। ठीक है, इस तरह की गूंज की सूरत में आपको जो है गरारी है जो है फ़ौरन तब्दील करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, किसी भी गियर से टक टक की आवाज़ आती है तो आपको गरारी तब्दील करनी पड़ेगी। अगर गूंज आ रही है तो उसका कोई मसला नहीं, उसका कोई इशू नहीं है। ठीक है, आप उसको ऐसे ही चलता रहने दें। तो जब आपने कभी इंजन खुलवाया तो आप उसको जो है तब्दील कर दें। ठीक है, तो गूंज की सूरत में कोई टेंशन नहीं है। अगर टक टक की आवाज़ आ रही है तो टक टक की आवाज़ होता क्या है कि इसका जो किंगरा होता है वो टूट चुका होता है, जिसकी वजह से टक टक की आवाज़ आती है। ठीक है, तो बाद मैकेनिक आपको कहते हैं कि ये नुकसान होगा, आप फ़ौरन उसको तब्दील कर लें। तो गूंज की सूरत में आपको तब्दील करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अगर गूंज आ रही है तो आपको तब्दील करने की ज़रूरत नहीं है। अगर टक टक की आवाज़ आ रही है तो समझ लें कि किंगरा वगैरह टूट चुका है, तो आपने फ़ौरन जो है उसका इंजन खुलवाना है, इन गरारियों को आपने रिप्लेस कर देना है। ठीक है, तो ख़र्चे की बात मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ, लेकिन उससे पहले एक चीज़ आपको बता दूँ कि आपने ये गरारियाँ चाइना वाली डालनी है या होंडा सिटी 70 की ओरिजिनल डालनी है आपने। ठीक है, तो जो आजकल जो होंडा सिटी 70 के ओरिजिनल पार्ट्स आ रहे हैं वो भी जापानी नहीं है, वो भी चाइना वाले ही हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी में होते हैं। ठीक है, आप चाहें तो वो डाल लें, आप चाहें तो चाइना वाला डाल लें, इसका कोई इशू नहीं है। अगर आप होंडा सिटी 70 की जेन्युइन गरारियाँ जो है अपने मोटरसाइकिल में डाल लें, चाइना वाले मोटरसाइकिल में डाल लें, तो उसका कोई इशू नहीं है। ठीक है, वो गरारियाँ काफ़ी ज़्यादा बेहतर काम करेंगी। चाइना कंपनी की जो गरारियाँ वो भी होती तो ठीक है, लेकिन कुछ अर्सा बाद जो है इनमें आहिस्ता आहिस्ता गूंज आना शुरू हो जाती है। ठीक है, ख़ासकर तीसरे गियर में गूंज क्यों आती है, वो इस वजह से आती है क्योंकि तकरीबन हर मोटरसाइकिल में तीसरे गियर पर काफ़ी ज़्यादा लोड होता है। ठीक है, तीसरे गियर में आपने मोटरसाइकिल को फुल भगाना होता है, इस वजह से तीसरे गियर में काफ़ी ज़्यादा लोड होता है। ठीक है, जिसकी वजह से गूंज आती है। और अगर ख़र्चे की बात करें तो हमारे यहाँ पर 2750 रुपये इन गरारियों को तब्दील करने पर ख़र्चा आता है। ठीक है, अपने अपने इलाके का हिसाब होता है। हो सकता है आपका जो काम है वो 2500 में हो जाए, हो सकता है आपका काम 3000 में हो जाए, 3500 में हो जाए, 4000 में हो जाए, क्योंकि अपने अपने इलाके का हिसाब होता है। मकैनिक वगैरह जो होते हैं इनके अपने अपने रेट होते हैं। ठीक है, तो यही दोस्तों जो इन्फॉर्मेशन थी तीसरे गियर के हवाले से जो मैंने आपसे शेयर की है। ठीक है, तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों अगर आपने मोटरसाइकिल के बारे में कोई सवाल करना हो या कुछ पूछना हो तो व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है, आप हमसे इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आपने हमारा याद रहे कि या चैट करनी है आपने या वॉइस मैसेज वगैरह हमें कर दें, और साथ में कोई वीडियो वगैरह या कोई तस्वीर उस मसले का जो है उसकी। और साथ में एक चीज़ और आपको बताता चलूँ कि आप उस ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक। कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।